वेलकम इन द चैनल ब्रिलियंट माइंड्स बाय नीरू। सो स्टूडेंट्स, दिस इज माय सेकंड वीडियो ऑन माय सीक्वल। दिस इज द पार्ट टू वीडियो फॉर यू। आई हैव ब्रॉट इट फॉर यू विद द रिकैपिटुलेशन, मींस रेपिटिशन और रिवीजन ऑफ द फर्स्ट वीडियो आल्सो। फर्स्ट वीडियो में मैंने जो कुछ आपको पढ़ाया था, व्हाटएवर आई टॉट यू इन द फर्स्ट वीडियो, आई एम गोइंग टू रिकैपिटुलेट इन द फास्ट ट्रैक। ओके स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू ओपन माय सीक्वल। Let us open it from the start. Here, I'm going to click on MySQL 5.5 command line client. See, it is here. Now, I have to give the password. I hope you are getting, you are revising everything, students. Now, I want to see all the names of the databases, whatever databases are there. So, what I have to do is, I have to type the command. Yes. Come on. Yes. Yes, it is show databases. Fine. So many databases are here. Last time I used the database school. Okay. So for using this database, which command do I have to give? Which query I'm going to give? That is use. Use and the database name. Very good. See, the database has changed. Now next query, I want to see the tables in this database. Show tables command. Now it is showing me there are four tables here: information, marks, student and student detail. So I want to see the records of student and marks, suppose of these two tables. What do I have to do? I have to give the command select. I have to give select clause, select star. Star means asterisk for all the columns, all the records. From then table name. Table name is marks. Then semicolon, it is used for termination. Okay, spelling marks. Fine. See here. So how many columns are there? There are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 columns. Means it has 7 attributes. And there are 3, 4, 5 rows. Means 5 tuples are there. And the number of columns jo hote hain, students, that is known as degree of the table. It contains 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 columns, means the degree of the table is, or a relation. I told you the other name of in SQL, that other name of table is relation. If there are 7 columns or 7 attributes, then it has a degree 7. And what about these tuples? The number of tuples is known as cardinality. Here, 5 tuples are there, 5 records are there, you can say. So, the cardinality will be 5. Is it clear? Now I'm going to give the command to see the records from other table. That is student. Student table. Fine. See, only 2 records are here. Now I'm coming to this part in MySQL. In MySQL, see here in Word. Last time I did the alias name using the word as. Select role as role number, comma name. As student name from marks. What will it do? Ye kya karega? What will it show? It will show role number ka jo column hai, role ka column hai, uska column ka alias name. Means in output it will display role number. Okay? Agar waise possible nahi tha. Why? I told you in the last time, because in my SQL also, it is, although it is case insensitive language, isme small or caps ka farak nahi padta. But spaces are not allowed. Na hi ye period, ye dot bhi allowed nahi hai. To mujhe agar ye chahiye, to iske liye mujhe kya use karna hai? As ke baad alias name. Aur name ka maine change kar diya hai student name. So is query ko hum students run karte hai. I'm going to copy here and paste in this window. Select role as role number dot and name as student name from. From after that from you have to give the table name. See here, role number. See, the column name has been changed in the output only. Okay, but internally, agar aap dekhenge, to aapka jo pehle wala name tha, wahi name rehta uske andar. Aur jo student ke name ke badle name tha, wahi name rahega wahan par internally. Lekin ek query jo hai, temporarily hamari ye changes karti hai, jo hum query inko isko throw karte hain. Fine students, chaliye aur humne last time kya dekha tha? इसके बाद हमने, मैंने एक आपको बताया था, जैसे आप पाइथन के अंदर या किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर यूज करते हैं डिफरेंट केसेस. इफ केस इज इक्वल टू दिस देन दिस विल हैपन, दिस इट इज नॉट ट्रू देन गो टू दिस पार्ट.
तो उसी तरह से इसमें भी आप वर्क कर सकते हैं। इट इज वेरी इंटरेस्टिंग स्टूडेंट्स, तो मैं आपको करके दिखा रही हूँ। जैसे सिलेक्ट नेम कॉमा केस, केस व्हेन रोल नंबर इज इक्वल टू टू देन टू एल्स नॉट टू। अगर रोल नंबर टू है तो टी डब्ल्यू ओ टू वो प्रिंट करेगा, नहीं तो नॉट टू प्रिंट करेगा एज रोल नंबर इन वर्ड्स। और इसके अंदर एज यदि कॉलम का एलियास में मैंने चेंज कर दिया रोल नंबर इन वर्ड्स फ्रॉम स्टूडेंट, ठीक है। इसको मैं आपको रन करके दिखाती हूँ स्टूडेंट्स। आई होप कि आप लोगों ने लास्ट टाइम प्रैक्टिस भी की होगी। आई टोल्ड यू कि प्रैक्टिस करिए स्टूडेंट्स। सी हियर, सिलेक्ट नेम। अगर आपने इंटरनली टेबल के अंदर यहाँ पर जो सीक्वेंस दिया था कॉलम्स के नेम्स का, वहां पर वो हमेशा फिक्स ही रहता है, लेकिन क्वेरी में अगर आपने चेंज कर दिया, सी हियर आई हैव गिवन नेम फर्स्ट, यहाँ पर रोल पहले आ रहा था देन सेकंड वाज नेम, लेकिन मैंने क्या किया है नेम पहले देन उसके बाद एज रोल नंबर, ठीक है। जब रोल नंबर वाले को मैंने रोल नंबर को बाद में लिया है, ठीक है। तो देखिए बाद में आ रहा है रोल नंबर इन वर्ड्स बाद में आ रहा है और नेम पहले आ रहा है। इसी क्वेरी को आपका मैं सीक्वेंस चेंज करके दिखाती हूँ। इसके अंदर नेम को मैं बाद में लेना चाहती हूँ, ठीक है। तो इसके अंदर मैं नेम को यहां से हटा दूंगी, सिलेक्ट, पहले ये केस लेगा रोल नंबर वाले केस को इन वर्ड्स के बाद में यहां से देन कॉमा एन ए एम ई नेम फ्रॉम स्टूडेंट। देखिए अब आपके सामने क्या आ गया, रोल नंबर इन वर्ड्स पहले आ गया, पहले वो बाद में था। तो इट शोज कि आपका इंटरनली जो आपका आपने जैसे भी टेबल बनाया था क्रिएट किया था बाय क्रिएटिंग द टेबल, जो भी आपने सीक्वेंस रखा था वो एज इट इज स्टोर्ड होता है, लेकिन क्वेरी में आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली अपने विश के अकॉर्डिंगली उसका सीक्वेंस चेंज कर सकते हैं। जो भी कॉलम्स या जो भी रिकॉर्ड्स आप डिस्प्ले करवाना चाहते हैं वही चीज आपके सामने डिस्प्ले होगी। सपोज आपको 5 रिकॉर्ड से डिस्प्ले करवाने हैं, जैसे यू रिमेम्बर आपने पाइथन में क्या किया है, यू हैव डन पाइथन में हेड एंड टेल फंक्शंस, ठीक है। बाय डिफॉल्ट 5 रिकॉर्ड शो करता है, बाय अगर आप चाहें तो उसके अंदर यू कैन गिव इन पेरेंथेसिस एनी नंबर 2 रिकॉर्ड्स। इसमें MySQL के अंदर एक लिमिट होता है, लिमिट 2 जैसे आपने दे दिया इट विल शो ओनली 2 रिकॉर्ड्स, वो भी स्टूडेंट्स आपको मैं आगे दिखाऊंगी। MySQL इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग एंड फुल मार्क्स यू विल बी गेटिंग, आई एम टेलिंग यू। इसकी प्रैक्टिस करिए अच्छे से और ये बहुत अच्छा स्कोरिंग पार्ट है आपका। देन ये हमारा हो गया था। सिमिलरली एक क्वेरी एक और है, पढ़िए इनको पहले। सिलेक्ट टाइप, टाइप क्या है, यू नो आफ्टर सिलेक्ट क्लॉज हमेशा कॉलम्स के नेम आते हैं, तो व्हाट इज टाइप, दिस इज द नेम ऑफ अ कॉलम या एट्रीब्यूट का नेम है। देन केस, फर्स्ट केस क्या है, व्हेन क्यूटीफाई इज 25 देन 25, व्हेन क्यूटीफाई नॉट इक्वल टू, ये नॉट इक्वल टू का सिंबल है स्टूडेंट्स, नॉट इक्वल टू एक्सक्लेमेशन इज इक्वल टू, नॉट इक्वल टू 25 देन नॉट 25, एल्स नल एंड फ्रॉम व्हीकल्स, ठीक है। इसने यहाँ पर प्रिंट कर दिया, अगर वो 25 है तो 25 प्रिंट कर दिया, बाकियों का नॉट 25 प्रिंट कर दिया, ठीक है। अब मैं सेम क्वेरी आपको अपने सामने आपको रन करके दिखाती हूँ स्टूडेंट टेबल के ऊपर, ठीक है, जिसके अंदर नॉट नॉट इक्वल टू, ये देखिए सिलेक्ट नेम फ्रॉम स्टूडेंट वेयर नेम नॉट इक्वल टू अरुण, ये देखिए आपके सामने नेम्स कौन से, नीरू एंड अरुण। चलिए इसमें रन करते हैं, तो आपके सामने नॉट इक्वल टू अरुण मीन्स अरुण वाला रिकॉर्ड नहीं चाहिए, तो नीरू का नाम आ गया यहाँ पर। सिलेक्ट नेम, अगर मैं स्टार देती तो नीरू एंड रोल नंबर जो भी उसके अंदर रिकॉर्ड थे जो भी कॉलम्स थे वो सब शो करता। इज इट क्लियर, चल हम आगे प्रोसीड करते हैं। मैंने डेटाबेस आपको क्रिएट करना बताया है, आज फिर से बताया है कि आपको यूज कैसे करना है टू मेक इट करंट डेटाबेस। कुछ भी आपको टेबल्स में काम करना है, फर्स्ट थिंग इज फॉर यू टू सिलेक्ट द डेटाबेस। अगर इफ डज नॉट एग्जिस्ट यू हैव टू क्रिएट इट। अगर आपको मालूम नहीं इस समय आपके कोई फ्रेंड बैठकर कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं, आपको नहीं मालूम कि कौन से डेटाबेस में वो काम कर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, आप ये वाली क्वेरी रन करके देखिए, तो आपके सामने डेटाबेस का जो नेम है वो आ जाएगा आपके सामने। सिलेक्ट डेटाबेस, सी हियर दैट मींस आई एम वर्किंग इन स्कूल डेटाबेस, ओके। अब इसके अंदर जो भी आप शो टेबल्स करवा के आप टेबल्स देख सकते हैं। एक और है क्रिएट डेटाबेस ट्राई, मैं आपके सामने करना चाहती हूँ। अब देखिए इसके बाद ये नेम आपके सामने, पहले आपके सामने दिखाती हूँ, ये नेम यहाँ पर नहीं था डेटाबेस के अंदर, सी हियर यहाँ पर ट्राई है, ओके फाइन है, तो इसको मुझे अगर डिलीट करना है तो मैं उसको क्या करूंगी, ड्रॉप कर दूंगी, ड्रॉप। डेटाबेस का नेम क्या है, ट्राई, क्वेरी ओके, 0 रो अफेक्टेड। अब मैं फिर से आपको दिखाती हूँ, अब इसमें देखिए, अब इसमें ट्राई द लास्ट वन वाज ट्राई और वो यहां से डिलीट हो चुका है, मींस ड्रॉप कमांड इज यूज्ड टू ड्रॉप मींस डिलीट, डिलीट मैंने डेटाबेस कर दिया। सिमिलर वे में आप ड्रॉप कर सकते हैं किसी
टेबल को भी स्टूडेंट्स, ठीक है, कंप्लीटली रिमूव करने के लिए, वो भी अभी आपको रन करके मैं दिखाऊंगी। लेकिन कभी क्या होता है, यू फॉरगेट कि आपको इस नाम का आपके पास डेटाबेस है या नहीं है, तो आप उसके अंदर आप क्या लिख सकते हैं, क्रिएट डेटाबेस इफ नॉट एग्जिस्ट ट्राई। ओके, मैं एक बार अब इस समय ट्राई अगर करना चाहती हूँ, क्रिएट डेटाबेस ट्राई, इस समय उसको फिर से क्रिएट कर रही हूँ, ठीक है, अभी तो रिमूव था, ठीक है, क्रिएट कर दिया मैंने क्वेरी, ओके फाइन। अब अगर मैं इसके अंदर क्या करती हूँ, फिर से मैं उसके अंदर कुछ करना चाहती हूँ, ये देखिए, अगर मैं क्रिएट डेटाबेस को दोबारा ही इस कमांड को लिखती हूँ, दोबारा से टेबल डेटाबेस क्रिएट करें, तो क्या देगा आपको, मैसेज देगा कांट क्रिएट डेटाबेस, ट्राई डेटाबेस एग्जिस्ट। अगर आप नहीं चाहती कि एरर या वार्निंग आपके सामने एरर आए, तो उसके लिए आपको क्या लिखना चाहिए, यू शुड टाइप क्रिएट डेटाबेस इफ नॉट एग्जिस्ट ट्राई। अब देखिए ये मैं आपके सामने, नॉट एग्जिस्ट आपको ध्यान रखना है, इफ नॉट एग्जिस्ट, और ये सेम चीज आप टेबल में भी आप यूज करोगे, टेबल की क्वेरी में, क्रिएट डेटाबेस इफ नॉट एग्जिस्ट ट्राई, अगर एग्जिस्ट नहीं करता तो वो ट्राई नाम का डेटाबेस क्रिएट कर दे, क्वेरी ओके। देखिए इट डिड नॉट शो एनी एरर नाउ, ठीक है, इज इट क्लियर स्टूडेंट्स, सो इट इज ऑल्सो डन। और ड्रॉप, अगर मुझे इसको आप ड्रॉप करना है, तो आपको बताया था भी ड्रॉप टेबल डेटाबेस ट्राई को आप ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है, और ड्रॉप डेटाबेस इफ एग्जिस्ट ट्राई, यानी कि अगर आप अगर आपने इसको ड्रॉप कर दिया, ओके मैं ड्रॉप करके दिखाती हूँ आपको, ड्रॉप कर दिया, अगर मैं फिर से इसे ड्रॉप करती हूं तो देखिए फिर एरर दिखाएगा, एरर अगेन, कांट ड्रॉप डेटाबेस, ट्राई डेटाबेस डजंट एग्जिस्ट। तो इसको भी ओवरकम करने के लिए व्हाट इज देयर, आपको लिखना चाहिए अगेन ड्रॉप डेटाबेस इफ एग्जिस्ट ट्राई, सी हियर क्वेरी ओके। Is it clear? I hope कि ये जितनी कमांड्स आपको मैं बता रही हूँ सब बहुत क्लियर हो रही है स्टूडेंट्स, आप अच्छे से प्रैक्टिस करिए घर पर, ओके? अब एग्जाम्स बहुत क्लोज है, आपके प्री बोर्ड एग्जामिनेशन भी होने वाले होंगे प्रैक्टिकल्स के। एक नई चीज आपको बताना चाहती हूँ कि सिलेक्ट जो है विदाउट टेबल भी चलता है, डमी टेबल, जैसे आपको कुछ अरिथमेटिक कैलकुलेशन करवानी है वो भी आप कर सकते हैं, उसके लिए आपको टेबल क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल यू कैन सिलेक्ट एन एक्सप्रेशन और इवेल्युएट अ बिल्ट इन फंक्शन, जैसे मैंने दिया सिलेक्ट के बाद आपको कोई भी अरिथमेटिक एक्सप्रेशन देना है, सपोज आई टाइप हियर 5 देन मल्टीप्लाई बाय 8, ओके दैट्स इट, आंसर इज 40, सी हियर ये आपको दिख गया, तो इसने अरिथमेटिक कैलकुलेशन भी कर दी, एंड इसके लिए मुझे आई डिड नॉट रिक्वायर एनी टेबल, टेबल बनाने की मुझे जरूरत नहीं पड़ी। देन इसके अंदर आपको एक चीज और बताना चाहती हूँ, जैसे मैथमेटिक्स में स्टूडेंट्स यू मस्ट हैव स्टडीड अबाउट बॉड मास, ब्रैकेट ओपन डिवाइड मल्टीप्लाई एड सब्ट्रैक्ट, सिमिलरली यहाँ भी ये वर्क करेगा। देखिए आपके सामने एक मैं ये क्वेरी अगर देती हूँ, सिलेक्ट 4 × 2 + 3, तो इसने क्या किया, आपके आंसर क्या आपको उसने शो किया आपके सामने, 70, हाउ डिड कैलकुलेट, बताइए उसने कैसे किया, इसका आंसर डिफरेंट आ रहा है, और यहाँ पर अगर मैंने पेरेंथिसिस लगा दिया है तो इसका आंसर डिफरेंट आ रहा है, देखिए इनका आंसर इधर 20 आ रहा है, इधर 70 आ रहा है, हाउ कम, चलिए इसके अंदर हम खुद रन करके देखते हैं। जैसे मैं देखती हूँ यहाँ पर, फॉर एग्जांपल 4 × 2 + 3, सी हियर 11, कैसे आया, 4 × 2 = 8, क्योंकि बॉड मास में क्या होता है, मल्टीप्लाई देन एड, बॉड मास m फॉर मल्टीप्लाई देन एड देन सबट्रैक्ट, तो 4 × 2 = 8, इट कैलकुलेटेड 8 + 3 = 11, ओके। इफ आई यूज अ पेरेंथेसिस हियर, तो देखिए सबसे पहले ब्रैकेट, बॉड मास में क्या था, ब्रैकेट ओपन, तो इसके अंदर देखिए अगर मैं ब्रैकेट लगा देती हूं तो देखिएगा, सी हियर नाउ 20, हाउ कम, इसने क्या किया, पहले एडिशन किया, पहले ब्रैकेट ओपन किया, 3 + 2 = 5, 5 × 4 = 20, सो ऑपरेटर प्रेसिडेंस इज वर्किंग हियर परफेक्टली। तो आपको इस चीज का भी ध्यान रखना, अगर ऐसे कुछ क्वेश्चंस आते हैं आउटपुट क्वेश्चंस में आपको कभी आ सकता है, ठीक है, तो पेरेंथेसिस का यूज करके मैंने आपको दिखाया, आई शोड यू, देखिए यहाँ पर पहले 70 आ रहा था देन 20 आ रहा था। लास्ट टाइम मैंने आपको टेबल क्रिएट करना नहीं बताया था, सिर्फ आपको सिलेक्ट कमांड बताई थी, हाउ यू कैन व्यू और शो और डिस्प्ले द रिकॉर्ड्स इन अ टेबल, या टपल्स जो है उसको आप कैसे आप दिखाएंगे। आज मैं टेबल क्रिएट करना दिखा रही हूँ स्टूडेंट्स, आपको समझा रही हूँ, पहले थियोरेटिकली समझिए आप। दिस इज अ माय एसक्यूएल प्रॉम्प्ट, प्रॉम्प्ट यानी एक ग्रेटर देन का सिंबल होता है,
एवरी क्वेरी इज टाइप अगेंस्ट इट, इसके सामने ही क्वेरीज टाइप की जाती है। जैसे क्रिएट टेबल इफ नॉट एग्जिस्ट, अब तो आपको एक क्लियर होगा स्टूडेंट्स, जैसे डेटाबेस में मैंने किया था इफ नॉट एग्जिस्ट, अगर मैंने प्रोडक्ट नाम का टेबल पहले ऑलरेडी क्रिएटेड है, ठीक है, तो वो एरर शो करेगा। टू नॉट टू गेट दैट एरर, सो यू हैव टू यूज इफ नॉट एग्जिस्ट। क्रिएट टेबल कमांड आपको लिखनी है, इफ नॉट एग्जिस्ट प्रोडक्ट इट इज अ नेम ऑफ द टेबल, देन यू हैव टू गिव द पेरेंथिसिस। ओके, पेरेंथिसिस के बाद देखिए यहां पर, ओके नाउ पेरेंथिसिस यहां पर आपका ओपनिंग है एंड हियर इट इज क्लोजिंग। और पेरेंथिसिस के अंदर व्हाट यू हैव टू गिव, यू हैव टू गिव द कॉलम्स नेम्स या एट्रीब्यूट्स के नेम देने हैं, देन द डेटा टाइप उनका बताना है, उनका साइज बताना है इन द राउंडेड ब्रैकेट या पेरेंथिसिस में, देन उसके ऊपर जो कॉन्स्टेंट है, कॉन्स्टेंट्स भी आई लेटर ऑन आई विल बी डिस्कसिंग विद यू, नॉट नल क्या होता है, यूनिक क्या होता है, डिफॉल्ट क्या होता है, यहाँ पर जो यूज हो रहे हैं आई विल बी एक्सप्लेनिंग ओनली दैट मच। ओके, देन उसके बाद देखिए फर्स्ट मैं स्टार्ट करती हूँ, क्रिएट टेबल इफ नॉट एग्जिस्ट प्रोडक्ट्स पेरेंथिसिस ओपन, प्रोडक्ट आईडी दिस इज द फर्स्ट कॉलम नेम, इंट इंट फॉर इंटीजर वैल्यू, ठीक है, और मैंने दिया है अनसाइंड। व्हाट डू मीन बाय अनसाइंड, मींस नॉन नेगेटिव वैल्यूज, यानी जो उसकी आईडी आप देंगे जब आप इसमें वैल्यूज या रिकॉर्ड्स डालेंगे, डेटा डालेंगे, तो वो इंटीजर होना चाहिए और पॉजिटिव होना चाहिए, नेगेटिव नहीं होना चाहिए। नॉट नल मींस कि ये ब्लैंक नहीं रह सकता, यू मस्ट, इट इज मैंडेटरी टू गिव अ वैल्यू इन दिस प्रोडक्ट आईडी। एंड नेक्स्ट इज ऑटो इंक्रीमेंट, अगर सपोज मैंने इंसर्ट करते हुए न्यू रिकॉर्ड डालते हुए मैंने फर्स्ट टाइम वैल्यू दी 1, तो ऑटोमेटिकली नेक्स्ट रिकॉर्ड के लिए वो देगा 2, नेक्स्ट रिकॉर्ड के लिए 3 एंड 4। अब आप सोचेंगे देन अ क्वेश्चन अराइजेस, मे बी अगर मैं अगर आपके सामने लाइव ले रही होती, क्लास में होती, देन यू शुड हैव सम स्टूडेंट मस्ट हैव आस्क्ड कि मैम अगर 1 2 3 4 ही आएगा, सपोज यू वांट टू स्टार्ट विद 100, देन तो आप फर्स्ट टाइम 100 दे दीजिए, देन ऑटो इंक्रीमेंट विल वर्क अकॉर्डिंगली। बाकी के अंदर आप नल देते रहिएगा, फर्स्ट रिकॉर्ड में आप नल कॉमा बाकी वैल्यूज दीजिए, देन सेकेंड रिकॉर्ड में नल कॉमा बाकी वैल्यूज दीजिए, तो आपका 100 के बाद नेक्स्ट लेगा वो 101, देन 102 एंड सक्सेसिवली +1, यानी वो +1 करता रहता है। देन सेकेंड कॉलम इज प्रोडक्ट कोड, दैट इज कैर, एक है कैर और एक है वैरकर, ये तो इंटीजर था। नाउ कैर एंड वैरकर में क्या डिफरेंस है, कैर में ये होता है फिक्स्ड लेंथ, दिस इज फिक्स्ड लेंथ अल्फा न्यूमेरिक स्ट्रिंग एंड इट इज कंटेनिंग 6 करेक्टर्स। ओके, ये 6 करेक्टर्स का होगा, जब मैं वैल्यूज दूंगी अगर ये 6 से एक्सीड कर जाएगा, मैंने ज्यादा बड़ी वैल्यू दे दी, उसका साइज बड़ा दे दिया इंसर्ट करते हुए, इट विल शो मी एन एरर। ये भी मैंने नॉट नल लिया है कि इसको भी ब्लैंक नहीं छोड़ सकते। और डिफॉल्ट वैल्यू मैंने ब्लैंक लिया, अगर मैं नहीं भी देती हूं तो उसको ब्लैंक ले सकता है। मींस अगर मैंने उसे ब्लैंक, अगर मैंने सपोज आई एम इंसर्टिंग एज ऑफ द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 12, सपोज जनरली एज जो है ज्यादा मैक्सिमम स्टूडेंट्स की ऑन एवरेज 17 है, बट 17 को आई कैन टेक एज डिफॉल्ट, ताकि जब मैं एज को बाबा मुझे 17 एंटर नहीं करना पड़े, जब मैं ब्लैंक छोड़ूंगी 17 वो ले लेगा, अदरवाइज किसी की 18 है तो मैं 18 को स्पेशली इंसर्ट कराऊंगी। इज इट क्लियर, तो ये भी एक कॉन्स्टेंट है, नॉट नल, डिफॉल्ट, यूनिक भी होता है, प्राइमरी की होता है। थर्ड कॉलम इज नेम, आपको नेम एंटर करना है, नॉट इज वैर कैर, इसका भी आपने साइज दिया है, उसका कैर का 6 था और इसका है 30। अब वैर कैर क्या है, वैर मीन्स वेरिएबल, इट इज वेरिएबल लेंथ स्ट्रिंग और एंड इट कैन कंटेन अप टू 30 कैरेक्टर्स। ओके, जो फिक्स लेंथ थी वो तो उसने 6 उसकी मेमोरी में फिक्स कर ली, आपके अगर 2 कैरेक्टर्स भी यूज होंगे, 3 कैरेक्टर्स भी यूज होंगे, लेकिन वो 6 आपका यूज करके अपने पास रखेगा, उतने अपने पास कंट्रोल में रखेगा। लेकिन वेर वेरिएबल के अंदर सपोज यू आर यूजिंग ओनली 20 कैरेक्टर्स साइज, देन 10 जो है वो रिलीज कर देगा, वो मेमोरी रिलीज हो जाएगी एंड दैट कैन बी यूज बाय समवन एल्स, तो इट इज बेटर, ये ज्यादा एफिशिएंटली वर्क करता है वेर कैर। अगेन इसको मैंने बता दिया नॉट नल एंड डिफॉल्ट इज ब्लैंक। देन क्वांटिटी, दैट इज इंटीजर, अब प्रोडक्ट है कोई भी आप प्रोडक्ट, इसके अंदर सपोज मैं पेन पेंसिल लेती हूँ, उसकी क्वांटिटी आपको लेनी है, इंटीजर में लेंगे। अनसाइंड ये भी नेगेटिव में नहीं आएगा, ये भी नॉट नल नहीं होगा, एंड डिफॉल्ट 0, अगर मैंने इसकी कोई वैल्यू नहीं दी तो बाय डिफॉल्ट उसको 0 मान लेगा, क्वांटिटी 0 है। देन प्राइस जो है मैंने डेसिमल में लिया, डेसिमल में क्या होता है, 7.2 मींस
टू जो है वो डेसिमल नंबर है, डेसिमल के बाद टू डिजिट तक वैल्यूज आ सकती हैं और सेवन उससे डेसिमल से पहले लेफ्ट साइड को आएंगे। एंड डिफॉल्ट वैल्यू इसकी ये है जो मैंने यहाँ पर मेंशन की है। एंड प्राइमरी की, जहां भी स्टूडेंट्स आप ऑटो इंक्रीमेंट लेते हैं वहां पर आपको प्राइमरी की डिफाइन करनी जरूरी है टेबल लेवल के ऊपर। प्राइमरी की आपने किसको माना है? प्रोडक्ट आईडी को। प्राइमरी की के क्या उसके करेक्टरिस्टिक्स हैं? प्राइमरी की कैन नॉट बी नल, एक तो वो नल नहीं हो सकती है, सेकेंडली ये रिपीट नहीं हो सकती। जैसे मैंने एक स्टूडेंट का टेबल बनाया, रोल नंबर इज अ कॉलम, उसके अंदर आपको मालूम है रोल नंबर कैन नॉट बी रिपीटेड, सभी स्टूडेंट्स का यूनिक रोल नंबर होगा, मींस दैट इज अ प्राइमरी की। इज इट क्लियर? चलिए हम इसको हम रन करके दिखाते हैं और इसके साथ में जहां मुझे जरूरत होगी आई बी कीपिंग एक्सप्लेनिंग यू। ठीक है, अब मैं इसको रन करके दिखाती हूँ आपके सामने क्वेरी को। टेबल क्रिएट कर रहे हैं, अगर वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, सी क्वेरी ओके जीरो रोज इफेक्ट, ओके यहाँ पे आपके सामने टेबल आपका रन हो गया। मैं इसको डिस्क्राइब करके देखती हूँ। स्टूडेंट्स यू रिमेम्बर, डिस्क्राइब के लिए DESC भी लिख सकते हैं, पूरा कंप्लीट भी डिस्क्राइब लिख सकते हैं। टेबल का नेम क्या है? प्रोडक्ट्स, डिस्क्राइब प्रोडक्ट्स, सी है प्रोडक्ट आईडी, यही सब मैंने अभी आपके सामने क्रिएट में किया था ना, दैट इज इंटीजर अनसाइंड, प्रोडक्ट कोड चार सिक्स, नेम वायर कैर 30, क्वांटिटी इन 10 अनसाइंड, प्राइस डेसिमल 7.2। और डिफॉल्ट के अंदर भी देखिए ये नल है एंड जीरो, एंड ये मैंने वैल्यूज यहां पर दी थी। एक्स्ट्रास के अंदर आ गया आपका ऑटो इंक्रीमेंट। इज इट क्लियर स्टूडेंट? आई होप कि आपको समझ में आएगा कि टेबल हमें कहां कैसे बनाना है। आपका प्रैक्टिकल एग्जाम जब होगा, व्हेनेवर देयर इज योर एक्सटर्नल विल कम, यू विल बी हैविंग योर बोर्ड प्रैक्टिकल एग्जाम, तो आपका क्वेरीज भी होंगी इन द MySQL। फर्स्ट क्वेश्चन विल बी क्रिएट अ टेबल, आपको स्पेसिफिकेशंस देंगे, आपको बताएंगे कौन कौन से उसमें कॉलम्स होने चाहिए या कौन से उसके अंदर आपको कॉन्स्टेंट्स पे लगाने हैं, प्राइमरी की नॉट नल या फॉरन की, जो भी आपको यूज करना है। उसके बाद ही आप इंसर्ट पर आएंगे एंड देन यू विल रन अदर क्वेरीज। तो दैट इज अ बेसिक थिंग टू क्रिएट अ टेबल। सबसे पहले व्हेनेवर यू स्टार्ट MySQL, आपको पासवर्ड देने के बाद आपको कोई डेटाबेस ओपन करना है। कैसे करना है? यूज कमांड यू लिखकर, यूज देन डेटाबेस नेम, देन क्रिएट अ टेबल लाइक दिस आई हैव क्रिएटेड। ठीक है, देन उसके बाद इंसर्ट करते हैं। इसका सिंटेक्स क्या है? इंसर्ट इनटू देन टेबल नेम्स, इंसर्ट इनटू प्रोडक्ट्स, वैल्यूज, वैल्यू कभी नहीं आएगा स्टूडेंट। मेनी स्टूडेंट्स मेक अ मिस्टेक कि उसमें वैल्यू लिखते हैं, इट इज ऑलवेज वैल्यूज। पेरेंथिसिस में आपको सपोज यहाँ पर आपके कितने कॉलम्स है, जस्ट सी काउंट 1 2 3 4 5 कॉलम्स आर हियर, तो आपको 5 वैल्यूज ही देनी है यहाँ पर। जहां आपका इंटीजर है देयर इज नो नीड टू गिव एनी कोट्स और सिंगल कोट और डबल कोट। जहां कैर या वैर कैर है, वैर कैर कैर देन वैर कैर, देन यू हैव टू यूज सिंगल कोट और डबल कोट। ओके, मैंने इसके अंदर वैल्यूज दी हैं 1001 कि मैं उसका ऑटो इंक्रीमेंट तो आई वॉन्ट इट टू बी डन, लेकिन मैं उसको स्टार्ट करना चाह रही हूँ नॉट फ्रॉम 1, मैं उसे स्टार्ट कर रही हूँ 1001 से। तो लेट अस रन दिस क्वेरी देयर। क्वेरी ओके, वन रो इफेक्टेड, तो मैं इसमें टाइप करती हूँ सिलेक्ट, मुझे क्योंकि स्टार, बिकॉज आई वॉन्ट टू सी ऑल द रिकॉर्ड्स, स्टार फ्रॉम प्रोडक्ट्स, सी हियर ओनली वन रिकॉर्ड आई हैव इंसर्टेड 1001 पेन, दैट इज द कोड, नेम इज पेन रेड, क्वांटिटी 200, देन 10.23 इज द प्राइस। 23 क्यों मैंने दिया है डेसिमल के बाद? बिकॉज मैंने यहाँ पर मेंशन किया था डेसिमल 7.2, डेसिमल के बाद दो डिजिट्स आनी चाहिए। डन, ओके, थोड़ा सा और इंसर्ट का मैं बताती हूँ आपको, दो लाइंस और इंसर्ट करते हैं, दो रिकॉर्ड्स और। अब इसमें क्या चेंजेस हैं स्टूडेंट्स? सी हियर नल नल, क्यों? क्योंकि अब वो अपने आप 1001 था, अब नेक्स्ट विल बी 1002 1003, ऑटोमेटिकली वो इंक्रीमेंट करेगा +1 +1। देन मैंने उसके बाद पेन उसका कोड दिया है, उसका नेम दे दिया, देन उसका क्वांटिटी एंड प्राइस। ओके, मैं अब इस पार्ट को रन कर रही हूं ताकि दो और रिकॉर्ड्स हमारे इंक्रीज हो जाएं इस टेबल में। ओके, अब देखिए, अब सिलेक्ट करते हैं, सी हियर 1001 1001 1002 1003। ठीक है, आपके सामने क्वांटिटी प्राइस एंड एवरीथिंग इज देयर। तो ये तरीका है आपके सामने टेबल क्रिएट करने का, उसके अंदर रिकॉर्ड्स इंसर्ट करने का। ठीक है, एक चीज और आपको बताती हूँ मैं आपको, इंसर्ट इनटू प्रोडक्ट्स, मैंने अगर यहाँ पे दो ही कॉलम्स के नाम दिए, प्रोडक्ट कोड एंड नेम,
एंड वैल्यूज, क्योंकि दो नेम्स ये हैं तो दो ही वैल्यूज मैं दे रही हूँ, पेंसिल एंड पेंसिल एच पी, देन व्हाट विल हैपन स्टूडेंट्स, एरर देगा क्या वो? लेट्स सी, आप सोचिए इस बारे में, क्या वो एरर देगा? वन सेकेंड, वो बाई चांस क्विट हो गया था, इसको मैं दोबारा से स्टार्ट कर रही हूं और इसके अंदर मैं प्रोडक्ट्स टेबल को ओपन करूंगी आपके सामने फिर से। सबसे पहले मुझे क्या करना है, यूज यूज स्कूल, ओके, ओके फाइन, इट इज देयर। सो अब इसके बाद मैं क्या करूंगी, यहां पर ये वाला हमें मुझे और इंसर्ट करना है, मैंने इसको यहां से कॉपी किया, देन आई एम गोइंग टू पेस्ट इट हियर, क्वेरी ओके, ठीक है। इसने अब कोई एरर नहीं दिखाई स्टूडेंट्स, जबकि मैंने दो ही कॉलम्स दिए थे। अब देखें, अब इसने क्या शो किया, मैंने क्योंकि दो ही चीजें थी, पेंसिल सी हियर, प्रोडक्ट कोड एंड नेम, पेंसिल एंड पेंसिल एच बी, सी दीज टू आर हियर, यहां पर उसने क्या लिया, ऑटो इंक्रीमेंट किया 1004, ऑटोमेटिकली हो गया जनरेट। देन क्वांटिटी मैंने क्योंकि यहां पर मेंशन किया था, मैं आपको डिस्क्राइब करके दिखाती हूं, डिस्क्राइब, जितनी आप स्टूडेंट्स प्रैक्टिस करेंगे उतने आपको ये लर्न हो जाएंगी बाय हार्ट। ये देखिए यहां पर आपका जो क्वांटिटी था आपका, यहां पे आपने नल, आपने इसके अंदर जीरो माना था इसको, ठीक है, क्लियर। तो इसलिए मैंने क्योंकि यहां पर इसको वैल्यू नहीं दी है तो इसने इसको जीरो मान लिया, इसलिए यहां पर जीरो ले लिया। और ये भी बाय डिफॉल्ट मैंने यहां पर वैल्यू ली थी 9999, ये मैं आपको यहां पर शो कर देती हूं, जब मैंने क्रिएट किया था, ये देखिए आपके सामने, ये देखिए आपने क्वांटिटी जो दिया था नॉट अ डिफॉल्ट जीरो, इसलिए उसने जीरो लिया क्योंकि मैंने क्वांटिटी की वैल्यू नहीं दी। देन प्राइस, प्राइस भी मैंने डिफॉल्ट दिया था 4 5 times 9.99, तो सेम उसने वहां पर मुझे यहां पर शो कर दिया। आई होप कि अभी तक आपको आज काफी कुछ आप लोगों ने सीख लिया है, टेबल क्रिएट करना, टेबल इंसर्ट करना। और एक चीज और बताना चाहूंगी आपको मैं आज, टेबल के अंदर अगर आपको डेट ऑफ बर्थ, यानी आपको डेट यूज करनी है, डेट आप कैसे यूज करेंगे, ये लास्ट चीज आपको आज सिखाने वाली हूँ, बाकी विल बी कंटिन्यूइंग इन द पार्ट 3। तो जितना मैं आपको बता रही हूँ स्टूडेंट्स पार्ट्स के अंदर, इसलिए बता रही हूँ बिकॉज आप इजिली प्रैक्टिस कर सके, उसे अच्छे से ग्रास्प कर सके। तो देखिए एक टेबल और आपके सामने मैं क्रिएट करने वाली हूँ, इसके अंदर एक न्यू कॉलम स्टार्ट हो रहा है डेट ऑफ बर्थ का, जिसका डेटा टाइप है डी ए टी ई, डेट, दिस इज द नेम ऑफ द डेटा टाइप। जैसे भी आपने इंट लिया था आपने, या कैर लिया था, या वैर कैर लिया था, इंफॉर्मेशन ऑलरेडी एग्जिस्ट, यस आई फॉरगॉट इट, आपको मैं शो करती हूँ टेबल, जब मैंने अभी पहले रन किया था तो उसके अंदर इंफॉर्मेशन वॉज देयर, सी हियर इंफॉर्मेशन इज देयर। अब मैं इसको, मैं इसके अंदर देखना चाहूंगी इस टेबल में कौन कौन से रिकॉर्ड हैं। देखिए इसके अंदर एक ही रिकॉर्ड है जिसके अंदर फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, जेंडर, ग्रेड एंड डेट ऑफ बर्थ। डेट ऑफ बर्थ आई जस्ट वॉन्टेड टू शो यू कि बाय डिफॉल्ट जो है इसके अंदर आपका यह आता है, जिसमें फोर कैरेक्टर्स में आप उसका ईयर देते हैं, देन मंथ, देन डेट, और बीच में हाइफन आता है। समझ में आया स्टूडेंट्स आपको कि इसको आप किस तरह से आप इंसर्ट करते हैं? अगर आप इंसर्ट करना है, जैसे आपके सामने ये वाला है, मैं इसको लेती हूँ आपके सामने, इसमें कुछ चेंजेस करके इस रिकॉर्ड को आपके सामने इंसर्ट करके दिखाती हूँ। अब यहां पर नीना एंड जग्गी, ऑल द रिकॉर्ड्स आर हियर, तो इसके अंदर मैं चेंज कर देती हूँ, ओके, आई मेक इट मीना, मीना त्यागी, देन ओके फाइन, फीमेल, सपोज इट इज ग्रेड 11, ग्रेड 11, डेट ऑफ बर्थ इज 1982, ईयर इज 82, देन मंथ इज 11th मंथ, देन डेट इज 10, फाइन, ओके, क्वेरी ओके। अब इसको मैं फिर से आपके सामने रन करके दिखाती हूँ सिलेक्ट कमांड को, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम, देन टेबल नेम, सी हियर सेकंड रिकॉर्ड इज इंसर्टेड। सो इस रिकॉर्ड, इस टेबल को मैंने क्यों क्रिएट किया है, जस्ट टू टेल यू कि डेट ऑफ बर्थ का फील्ड, यानी डेट डेटा टाइप आप किस फॉर्मेट में देंगे। इसके डिफरेंट फॉर्मेट्स भी होते हैं
और डेट के बहुत सारे स्टूडेंट्स फंक्शंस हैं, वो आपको मैं नेक्स्ट टाइम बताऊंगी। अभी सिर्फ एक छोटी सी क्वेरी और आपके सामने रन करके दिखाती हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग है, देखते हैं इससे क्या होता है। दिस इज लास्ट क्वेरी आई एम गोइंग टू रन इन दिस वीडियो। देखिए मैंने दिया सिलेक्ट डेट फॉर्मेट, इसमें वही है आपका ईयर है, मंथ है एंड डेट है। आपको उनमें फाइंड करना है कि पहले आपको एम परसेंटेज एम, आपको याद है आपने पाइथन में भी ऐसा कुछ ही यूज किया था, जब आपने इंसर्ट करवाया था कुछ भी, आप डेटा को आप प्रॉम्प्ट आप इनपुट करवा रहे थे, यू रिमेम्बर दैट, मैंने वीडियोस में शो किया था आपको। इसमें परसेंटेज एम मींस मंथ, देन डेट आपकी, देन ईयर। लेट अस रन इट, सी। सिक्स मंथ मींस मंथ इज सिक्स, यानी जून इज देयर, देन डेट आ गई 15, देन ईयर 2017। Fine students, I hope you have understood very well. जितने भी मैं आपको बता रही हूँ students, do practice at home. That is the only way you can learn it very well. और students, अगर आपने इसको अभी तक subscribe नहीं किया, then do subscribe my channel Brilliant Minds by Neeru and keep watching the videos. Take care, all the best.